Hello everyone. 81st question is, the pamphlet entitled Why I Am an Atheist was written by? So it was written by Bhagat Singh. The pamphlet entitled Why I Am an Atheist was written by Bhagat Singh. Next question is, the song Amar Sonar Bangla, written during the Swadeshi movement of India, inspired the liberation struggle of Bangladesh and was adopted as the national anthem of Bangladesh. Who wrote this song? Amar Sonar Bangla. So right answer is D, Rabindranath Tagore. Rabindranath Tagore wrote this song Amar Sonar Bangla. The song Amar Sonar Bangla was written and composed by Rabindranath Tagore during the Bengal Partition Movement. When Bengal Partition Movement 1905, the music of this song is inspired with the song Kothe Pobo Tare Kothe Pobo Tore, written by the Gyan Harkara. Bangladesh adopted this the first 10 lines of this song as its national anthem. Syed Ali Ahsan translated the song into English. Okay, Syed Ali Ahsan translated the song into English. It is noteworthy that Rabindranath Tagore wrote the national anthem of India, Jan Gan Man. Okay. Rabindranath Tagore wrote the national anthem of India, Jan Gan Man, and he is the only poet of the world whose composition have been adopted as the national anthem of the two countries, India and Bangladesh. Who composed Jan Gan Man? Rabindranath Tagore is the right answer. Next is, who of the following is the author of the collection of a poem called Golden Threshold? So Golden Threshold, written by Sarojini Naidu. Okay, collection of poem called the Golden Threshold. Next is, who is the author of the book Landmarks in India's Constitutional and National Development? Landmarks in India's Constitutional and National Development. So it was the book Landmark in India's Constitution and National Development is the masterpiece of Gurmukh Nihal Singh. Gurmukh Nihal Singh, he served as the first governor of Rajasthan from 1956 to 1962. So, book is Landmarks in India, Landmarks in Indian Constitutional and National Development, written by Gurmukh Nihal Singh, editor of Congress Presidential Address. Editor of Congress Presidential Address was N.A. Natesan. Okay, N.A. Natesan. The editor of Congress Presidential Address was G.N. Natesan. The book was published in two parts. The first part of the book compiled the presidential address of the Congress from 1885 to 1910, while the other part compiled the presidential address of Congress 1911 to 1934. Next question is, in which of the following jails the book Discovery of India was written by Jawaharlal Nehru? So it was written in Ahmednagar jail fort. Jawaharlal Nehru wrote the book Discovery of India during his imprisonment at Ahmednagar jail fort during 1942-46. He wrote a book named Meri Kahani and Glimpse of the World's History during his prison time. Meri Kahani, so he wrote three books: Discovery of India, Meri Kahani and Glimpse of the World History during his personal prison life. During his prison life. So next question is, list the match, match the list 1 and list 2. List 1 is Lady Catherine Mayo, Lady Collins and Dominique. Next is C is Ram Manohar Lohia and D is Jawaharlal Nehru. And second list is Freedom at Midnight, Mother India, Discovery of India, Guilty Man of India's Partition. The right answer is Lady Catherine Mayo, Mother India, Carrie Collins, Larry Collins, Freedom at Midnight, Ram Manohar Lohia, Guilty Man of India's Partition. So this is important. Ram Manohar Lohia wrote Guilty Man of India's Partition, and Jawaharlal Nehru, Discovery of India, Bharat Ek Khoj. Next question is, who is the author of the book Discovery of India?
जवाहरलाल नेहरू वॉज द ऑथर, जवाहरलाल नेहरू. नेक्स्ट इज हु वॉज द ऑथर ऑफ द बुक बंदी जीवन, बंदी जीवन, सचिन नाथ सान्याल, सचिन नाथ सान्याल. हु वॉज द ऑथर ऑफ द बुक बंदी जीवन, सचिन नाथ सान्याल. द बुक बंदी जीवन रिटन बाय सचिन नाथ सान्याल वॉज द इक्विवेलेंट टू द टेक्स्ट बुक फॉर द रिवोल्यूशनरी मूवमेंट. नेक्स्ट इज द बुक माउंट बेटन एंड द पार्टीशन ऑफ इंडिया वॉज रिटन बाय, द बुक माउंट बेटन एंड द पार्टीशन ऑफ इंडिया वॉज रिटन बाय, इट वॉज रिटन बाय लैरी कॉलिंस. The book Mountbatten and Partition of India, Larry Collins. Mountbatten was the last Viceroy of India who proposed the partition of India under the 3rd June plan. So Mountbatten proposed the partition of India under the 3rd June plan. Next is the report Journey through the Kingdom of the Awadh in the year 1849 to 50 was written by, a report. रिपोर्ट का नाम है जर्नी थ्रू द किंगडम ऑफ अवध इन ईयर 1849 टू 50 वाज रिटन बाय, तो इट वाज रिटन बाय डब्ल्यू एच स्लीमैन. ठीक है, डब्ल्यू एच स्लीमैन. डब्ल्यू एच स्लीमैन वाज द ब्रिटिश एडमिनिस्ट्रेटर हु प्लेड एन इम्पॉर्टेंट रोल इन टू अबॉलिश द स्विंडल प्रैक्टिसेस. द रिपोर्ट का नाम है जर्नी थ्रू द किंगडम ऑफ अवध इन द ईयर 1849 टू 50 was written by W.S. Sleeman, which was published in two parts in London. ठीक है, next question is in Indian War of Independence 1857 was written by, it was written by V.D. Savarkar. Indian War of Independence 1857 was written by V.D. Savarkar. V.D. Savarkar wrote the book Indian War of Independence 1857 and named the rebellion of 1857 as the first freedom struggle in his book. R.C. Mazumdar did not consider the rebellion of 1857 as a freedom struggle. So V.D. Savarkar wrote the book Indian War of Independence of 1857 and he considered this rebellion as the war of independence. But R.C. Mazumdar was not in the support for the 1857 as the independence, but he thought that it is a rebellion only. Next is match the names of the authors and the books and choose your answer from the quote below. Author R.C. Dutt, J.R. Malkin and B.G. Ganguly, Bipin Chandra. So R.C. Dutt, first I will read the books. One is The Indian Economic Thought, 19th Century Perspectives. B is Economic History of India under Early British Rule. C is Indian Nationalist and the Early Congress. And D is Rise and Growth of the Economic Nationalism in India. So Ramesh Chandra Dutt wrote The Economic History of India under the British Rule, The Economic History of India under the British Rule, and J.R. Maclean, Indian Nationalism and Early Congress, Indian Nationalism and Early Congress. Next is Birendranath Ganguly, Indian Economic Thought, 19th Century Perspective, Indian Economic Thought, 19th Century Perspective. And last is Bipin Chandra, The Rise and the Growth of the Economic Nationalism in India. Next question is Root of Ancient India was written by, The Roots of Ancient India was written by, so it was written by W.A. Fair Service. The Roots of Ancient India was written by Walter Fair Service Junior in his book Culture of Inhabitation of Asian Subcontinent during the Prehistoric Era is geographically introduced. Next question is the writer of the book India's Second Freedom is written by, so it was the book India's Second Freedom on Jayaprakash Lokmanya Jayaprakash Narayan was written by M.G. Dev Shyam. ठीक है, एम जी देव श्याम. सो द इंडिया सेकेंड फ्रीडम
इट वॉज रिटन ऑन द लाइफ ऑफ लोकमान्य जयप्रकाश नारायण एंड इट वॉज रिटन बाई एम जी देव श्याम. ही डिजायर्ड आंसर हिज द डिजायर्ड आंसर इज नॉट फाउंड इन द गिवन ऑप्शन. तो एम जी देव श्याम इज नॉट देयर इन द ऑप्शन. नेक्स्ट इज द मैच लिस्ट वन एंड लिस्ट टू एंड सेलेक्ट द करेक्ट आंसर फ्रॉम द कोड गिवन बिलो. लिस्ट वन प्रिय प्रवास एंड बी वन इज ए इज प्रिय प्रवास, बी इज गबन, सी इज इटर्नल इंडिया, डी इज शाहनामा एंड लिस्ट टू इंदिरा गांधी, अयोध्या प्रसाद, प्रेमचंद एंड फिरदौसी. शाहनामा, फिरदौसी, इटर्नल इंडिया, प्रेमचंद, गबन एंड प्रिय प्रवास. जस्ट सी दिस, प्रिय प्रवास अयोध्या प्रसाद, प्रिय प्रवास अयोध्या प्रसाद, गबन प्रेमचंद, गबन प्रेमचंद, इटर्नल इंडिया इंदिरा गांधी एंड शाहनामा फिरदौसी. नाउ मैच लिस्ट वन एंड लिस्ट टू बुक्स एंड ऑथर एंड सेलेक्ट द करेक्ट आंसर कोड गिवन बिलो. लिस्ट वन बुक्स एंड लिस्ट टू ऑथर. लिस्ट वन आई विल रीड फर्स्ट. ए ऑटोबायोग्राफी ऑफ एन अननोन इंडियन. B. India, a wounded civilization. C. Confession of a lover. And D. English teacher. List 2. Mulk Raj Anand. 2 is Nirat C. Chaudhary. And C is R. K. Narayan. Aur jo hai chautha hamara last hai V. S. Naipaul. To ek bar dekh lete hain. Aur ye IAS ka question aaya hua hai. देखिए ऑटोबायोग्राफी ऑफ अननोन इंडियन ये जो है उन्होंने लिखा है सी चौधरी ने, निराज सी चौधरी. और हमारा दूसरा जो है इंडिया अ वुंडेड सिविलाइजेशन इट वाज रिटन बाय वी एस नाइपॉल. कन्फेशन ऑफ अ लवर इट वाज रिटन बाय मुकुल राज आनंद एंड इंग्लिश टीचर वाज रिटन बाय आर के नारायण. इंग्लिश टीचर वाज रिटन बाय आर के नारायण. नेक्स्ट इज द ऑथर ऑफ द बुक इन टाइटल प्लानिंग एंड द पुअर. Planning and the Poor is. So it was written by B.S. Minhas. ठीक है, Minhas, B.S. Minhas. The book Planning and the Poor was written. Sorry, yes, it was written by B.S. Minhas. ठीक है. Next है, who among the following is the author of the book The Problems of Far East? Problem of the Far East. It was written by Curzon. Problem of the Far East was written by Curzon. So Curzon. George N. Curzon is the author of the book Problems of the Far East. Who wrote The Untold Story? So it was written by the General Cole. General Cole. The Untold Story is the masterpiece of General Cole. The book highlighting the history of Indian Army and was published in 1967. The famous book Alphabet was written by. So Alphabet was written by David गिरिंजर. ठीक है, डेविड गिरिंजर. द इनकी बुक कौन सी है? द अल्फाबेट. ठीक है, द अल्फाबेट, डेविड गिरिंजर. ठीक है, डेविड गिरिंजर याद रखिएगा. UPSC का क्वेश्चन द अल्फाबेट, डेविड गिरिंजर. ये थोड़ा सा अच्छा है, यूनिक सा है. ठीक है, बाकी तो बहुत सारे जो मोस्टली जो हमने अभी बुक्स देखी आपको आइडिया था होगा पहले. हो सकता है आप बहुत सारे लोग को ये भी हो, बट डेविड ग्रिंजर थोड़ा सा मुझे नया लगा. ठीक है, क्योंकि देखने में बहुत ज़्यादा नहीं आया. दूसरा 13th क्वेश्चन है द बुक प्राउडेस्ट डे. द बुक द प्राउडेस्ट डे वाज ऑथर्ड बाय. तो इट वाज ऑथर्ड बाय द एंथोनी रीड एंड डेविड फिशर. एंथोनी रीड एंड डेविड फिशर. तो प्राउडेस्ट डे एंथोनी रीड एंड डेविड फिशर. The book Proudest Day, India's Long Road to Independence. The book Proudest Day, India's Long Road to Independence was written by Anthony Reed and David Fisher. Anthony Reed and David Fisher. Next question is Math List 1 and List 2. List 1 and List 2. Just a second, please. List 1 and List 2. List 1, My Music, My Life. My Music, My Life. And B is Adha Gaon and C is Radha and D is Pilferer. ठीक है, ये जो है आपका ये आपके लिस्ट वन है. लिस्ट टू हमारे बुक्स हैं
अच्छा इसमें कुछ अलग दिया हुआ है। बुक बुक वन, लिस्ट वन में है बुक, और लिस्ट टू में जो ऑथर्स हैं वो लिखा हुआ है। ठीक है, लक्ष्मण गायकवाड़ एंड राही मासूम रजा, फिर उसके बाद है रामाकांत राठ, फिर फोर्थ हमारा है रविशंकर। तो अभी हमें बताना है कि कौन सा है। देखिए, माय म्यूजिक माय लाइफ है ये पंडित रविशंकर की, माय म्यूजिक माय लाइफ पंडित रविशंकर। फिर इसके बाद जो है दूसरा है आधा गांव, ये है राही मासूम रजा। ठीक है, राही मासूम रजा। फिर राधा है श्री रामाकांत राठ। ठीक है, राधा किसकी है? रामाकांत राठ की है। और पिन फेरर जो है वो लक्ष्मी गायकवाड़। ठीक है, लक्ष्मण गायकवाड़। ठीक है, द पिन फेरर लक्ष्मण गायकवाड़, पिल फेरर लक्ष्मण गायकवाड़। फिर से देखेंगे जो बुक्स हमारी है, माई लाइफ माई म्यूजिक माई म्यूजिक माई लाइफ, ये जो है पंडित रविशंकर की है। आधा गांव जो है ये राही मासूम रजा की है। और राधा है स्वामी श्री रामाकांत राठ की। द पिल फेरर है ये आपका लक्ष्मण गायकवाड़। ठीक है, नेक्स्ट है हुज ऑटोबायोग्राफी इज द बुक माई म्यूजिक माई लाइफ। तो इट इज रिटन बाय इट इज़ द ऑटोबायोग्राफी ऑफ पंडित रवि शंकर, पंडित रवि शंकर। ठीक है, नेक्स्ट है विच वन ऑफ द फॉलोइंग इज नॉट करेक्टली मैच्ड, कौन सा मैच नहीं है? तो देखिए सी नहीं है, ययाति जो है गिरीश कराट की नहीं है। ठीक है, ययाति गिरीश कराट की नहीं, ययाति इज द नॉवल रिटन बाय द विष्णु शंकरम। ठीक है, सॉरी सखाराम। ठीक है, सखाराम विष्णु सखाराम एंड अदर्स जो है हमारा करेक्टली सारा मैच है, बट ये सी वाला मैच नहीं है। या थी जो है ये विष्णु सखाराम की है, ना कि गिरीश कराट की। ठीक है, ये देख लीजिएगा। और नेक्स्ट हमारा है लिस्ट वन और लिस्ट टू, फिर से है राइटर्स और बुक्स है, शशि थरूर है। ठीक है, अमिताभ घोष है। तो दो बुक्स यहाँ पे है, क्लियर लाइट ऑफ द डे एंड द सर्किल ऑफ रीजन। दूसरा है हमारा अनीता देसाई एंड विक्रम चंद, लव एंड लॉन्गिंग इन बॉम्बे एंड जो है लास्ट ऑप्शन है शो बिजनेस। तो देख लेते हैं इसका। ये देखिए शशि थरूर की है शो बिजनेस, अमिताभ घोष की है सर्किल ऑफ रीजन, एंड अनीता देसाई की है क्लियर लाइट ऑफ द डे, एंड विक्रम चंद्र की है लव एंड लॉन्गिंग इन बिजनेस। नेक्स्ट क्वेश्चन इज द ऑथर ऑफ लव एंड लॉन्गिंग इन बॉम्बे, लव एंड लॉन्गिंग इन बॉम्बे इट इज बॉम्बे। ठीक है, लव एंड लॉन्गिंग इन बॉम्बे इट इज बाई विक्रम चंद्र। ठीक है, विक्रम चंद्र नेक्स्ट है हमारा, विक्रम चंद्र के बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है। फिर से मैच कराना है, बुक्स हैं ऑथर्स हैं। ठीक है, घर और अदालत दूसरा है, लिस्ट वन में पहले पढ़ूंगी घर और अदालत। ठीक है, दूसरा है झोपड़ी से राष्ट्रपति भवन तक, तीसरा है हमारा इमेजिनिंग इंडिया, और डी हमारा है जर्नी टू बाबूडोम टू नेता लैंड। ठीक है ना, बाबूडम टू नेता लैंड। ठीक है, जर्नी टू बाबूडम टू नेता लैंड। तो ऑथर्स हमारे हैं TSR सुब्रमण्यम, नंदन नीलिखनी। ठीक है, महेंद्र कुलश्रेष्ठ, और फिर लास्ट है हमारा लीला शेठ। ठीक है, तो देखिए ये जो आईएएस का क्वेश्चन नहीं है, ये यूपी जो है इसका LDA का क्वेश्चन है। ठीक है, अच्छा क्वेश्चन है। घर और अदालत ये जो है आपका लीला सेठ का है, घर और अदालत लीला सेठ का है सेठ का। और नेक्स्ट हमारा है झोपड़ी से राष्ट्रपति भवन तक, ये आपका है महेंद्र कुलश्रेष्ठ का। ठीक है, महेंद्र कुलश्रेष्ठ। फिर है इमेजिनिंग इंडिया, ये आपका नंदन नीलेकनी है। जर्नी थ्रू बाबूडम टू नेतालैंड, ये जो है TSR सुब्रमण्यम। किसकी? TSR सुब्रमण्यम की। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, गोदान एंड गबन, गोदान एंड गबन आर द बुक्स ऑफ द सेम ऑथर, हु इज व्हाट इज द नेम। ठीक है, तो आपको पता है मुंशी प्रेमचंद जी की है गोदान और गबन, दोनों आपने पढ़ी भी होगी अगर, गोदान एंड गबन। ठीक है ना, ये आपका रंग भूमि, ठीक है, कर्म भूमि और निर्मल। ठीक है, ये सारी जो बुक्स हैं निर्मला, ये सारी बुक्स जो है आपका मास्टरपीस हैं। किसकी? मुंशी प्रेमचंद जी की। तो ऑथर ऑफ निर्मला किसकी है? ये जो है मुंशी प्रेमचंद जी, अभी हमने देखी। विच ऑफ द फॉलोइंग बुक इज नॉट रिटन बाय कालिदास, तो किसकी, कौन सी कालिदास नहीं है? ठीक है, तो ये आपका है सी ऑप्शन। ठीक है, तो कौन कौन सी है? देखिए मेघदूतम है, कुमार सम्भवम है, और क्या है ऋतु संहार। ठीक है, ऋतु संहारम, मेघदूतम, कुमार सम्भवम, ऋतु संहारम, बट सी वाला ऑप्शन जो है वो कालिदास जी का नहीं। ठीक है, तो ये आपका है
उत्तराराम चरितम, ये जो है किसी और की है। कालिदास वॉज द ग्रेट पोएट एंड ड्रामेटिस्ट इन द संस्कृत लैंग्वेज ऑफ इंडिया। हिज प्लेज एंड पोएट्री वर प्राइमरली बेस्ड ऑन द वेदास और महाभारतास, फिलोसफी ऑफ इंडिया, मेघदूतम, कुमार सम्भवम एंड ऋतु संहारम आर रिटन बाय द कालिदास। उत्तराराम चरितम इज द फेमस संस्कृत ड्रामा रिटन बाय द भवभूति। ठीक है, तो भवभूति की है ये उत्तराराम चरितम, बट ये जो है कालिदास जी की नहीं है। ठीक है ना। सोज ए वतन इज द बुक रिटन बाय, सोज ए वतन किसकी है, ये प्रेमचंद जी की। सोज ए वतन, सोज ए वतन वॉज रिटन बाय प्रोनाउंड ऑथर हिंदी लैंग्वेज प्रेमचंद। ठीक है, ऑथर ऑफ द मालगुड़ी डेज, ये किसकी आप लोग को पता है, ये के आर नारायणन जी की है मालगुड़ी डेज। और आपका नेक्स्ट हमारा 115th क्वेश्चन है, हंस क्रिश्चियन एंडरसन हैज ऑथर्ड, कौन सी बुक ऑथर किया था उन्होंने, स्टोरी ऑफ फेरीज। ठीक है, स्टोरी ऑफ फेरीज। हाँ, हंस क्रिश्चियन एंडरसन इज इन हिज बुक डिस्क्राइब द स्टोरी ऑफ फेरीज, द स्टीडफास्ट टिन सोल्डर, द स्नो क्वीन एंड द लिटिल, ये जो है इनके जो कैरेक्टर्स थे उनका नाम है इसमें, आर सम ऑफ द मास्टरपीस ऑफ हिज, सॉरी ये इनके मास्टर, इनके बुक्स हैं ये। ठीक है, तो ये जो है कुछ मास्टरपीस हैं इनकी, कुछ बुक्स हैं, एक मिनट ये देख लेते हैं हम, ये जो है, अच्छा ये राजस्थान के क्वेश्चन में आया हुआ है। ठीक है, तो ये देख लीजिएगा। और नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, विच ऑफ द फॉलोइंग इज करेक्ट। ठीक है, कौन सा पेयर करेक्ट है, तो देखिए हमारा देख लेते हैं, राजा गोपालचारी द इंडिया मीन्स फ्रीडम, आप लोग को पता होगा अब इंडिया मीन्स फ्रीडम किसकी है, तो ये गलत हो जाएगा हमारा। फिर हमारा है सविता पांडे, ठीक है, सविता पांडे द पाथ टू पावर, ठीक है, पाथ टू पावर, ये भी गलत है आपका। ठीक है, मार्गरेट थैचर द फ्यूचर ऑफ एनपीटी, ये जो है आपका सारे ऑप्शंस गलत हैं। सही कौन सा है, मणिशंकर अय्यर की है द पाकिस्तान पेपर्स, तो ये आपका सही है, मणिशंकर अय्यर पाकिस्तान पेपर्स। द पार्ट टू पावर वॉज रिटन बाय द मार्गरेट थैचर, मणिशंकर अय्यर ऑथर्ड द पाकिस्तान पेपर्स। ठीक है, कौन सा लिखा था, पाकिस्तान पेपर्स। द बुक इंडिया विंस फ्रीडम इज द मास्टर पीस ऑफ अब्दुल कलाम आजाद, द फ्यूचर ऑफ एनपीटी वॉज सविता पांडे। ठीक है, तो ये फ्यूचर ऑफ एनपीटी जो है सविता पांडे है, तो उल्टा यहाँ पे दे दिया था। ऑथर ऑफ द गोल्डन गेट, ये हमने ऑलरेडी देखा हुआ है, गोल्डन गेट के ऑथर कौन है, विक्रम सेठ है। ठीक है, विक्रम सेठ। द बुक इन टाइटल द गोल्डन गेट वॉज ऑथर्ड इन 1986 बाय द विक्रम सेठ एंड ऑल्सो इट वॉज हिज फर्स्ट नॉवल। नेक्स्ट इज हु अमंग द फॉलोइंग जर्नलिस्ट हैज रिटन द ऑटोबायोग्राफी इन टाइटल द लखनऊ बॉय, किसने लिखा था लखनऊ बॉय, तो ये आपका है विनोद मेहता ने लिखा था, विनोद मेहता, जर्नलिस्ट विनोद मेहता हैज रिटन हिज ऑटोबायोग्राफी इन टाइटल द लखनऊ बॉय। The book Lucknow Boy was written by, तो लखनऊ बॉय वॉज रिटन बाई विनोद मेहता। ओके, द बुक लखनऊ बॉय वॉज रिटन बाई विनोद मेहता, हु वॉज द एडिटर ऑफ द इंडियन मैगजीन आउटलुक एंड ही डाइड ऑन मार्च 8, 2015। साइलेंट स्प्रिंग वॉज रिटन बाई, तो साइलेंट स्प्रिंग वॉज रिटन बाई कार्सन। ठीक है, कार्सन, साइलेंट स्प्रिंग वॉज रिटन बाई कार्सन। अब हमारा 121st क्वेश्चन है, ये हम नेक्स्ट वाले वीडियोस में स्टार्ट करेंगे। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग।